एखादी खंड घेऊन जा एखादा माझं पुस्तक माझ्या माझ्याकडे गाडगे बाबाचं काल परवाच्या दिवशी माझ्या हाताने या पुस्तकाचं प्रकाशन झालं अमरावतीला मीडिया वाच कीर्तन पूर्ण शंभर टक्के गाडगे बाबा वाच शंभर रुपयाची मीडिया वाच फक्त तेवीस पुस्तक आहेत माझ्याकडे केवटी किती धन्यवाद गाड़ी उठ गया है गाड़ी में मेरा ड्राइवर है उसका बाप सरपंच था नौ एकड़ गए उसके बाप का सरपंच होने के बाद का का कितना एकड़ गए नौ एकड़ उसका बाप बीपीएल में है।

नौकरी हो रहा, रहा। कोयले के ने में दाला कोयले में हीरे निकाला तुम। लेकिन तुमने लेकिन तुम्हारे हाथ काले हो गए तुमने जिंदगी दे दी तुम्हारा कभी विचारे नहीं हुआ मेडिकल में फिर कोयले में तुमने हीरे क्यों ना कि आपका बच्चा मेडिकल में है मेरा बेटा डॉक्टर है बहुत अच्छा धन्यवाद बार वो तक है मेरा बेटा तुम्हारा भी बेटा डॉक्टर जो होशियार लोग हो है बच्चों को पढ़ाते नहीं तो पाई पाई करते रहे पांच लड़के छठवा लड़का

धन्यवाद देता हूँ मेरा कीर्तन होने देता आपको जो माल होना वही वापर था मुझे है। मैं उल्टा बजाता ये है नौ बजा है मैंने मेरे को भी मालूम है उल्टी खंडेरी बछौरी करके ऐसे घुमाए ने एक बजाया तो ऐसा आवाज निकला गजानन ऐसा बीच में किसने पेशाब के लिए उठना मत इतने बड़े बहुजन समाज के लोग उठ जाएंगे पंचासी परसेंट भी उठने को उठ जाएंगे तो पंद्रह टक्के बैठे जाने की डाट शक्यता है महापुर आ जाएंगा एक आदमी का करके जगहों पर से हिलने की कोशिश की मैं छुट्टी दूंगा तो वही उठना और दोबारा मैं पांच साल आऊंगा नहीं मैं हर साल आता नहीं महाराज पैसे दे मुझे खरीदने वाला पैदा नहीं हुआ मेरी इच्छा होती तो वही गाँव में मैं आता अभी चार पांच गाँव के लोग मिला मैं से बात करा दाद गाँव ओ, मुझे स्टेज पर बलबल मत करो रो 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 या तो बंद कर दो मेरा कीर्तन तुम्हारी चलन में। पहले तो इतना लेट वक्त दिया मुझे आप लोगों ने मेरी जल के खाक हो गई अब क्या बताओ और बलबल बल कर रहे स्टेज पर बल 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 बल। मैं धंधे वाई महाराज नहीं हूँ मुझे वक्त वक्त होना मेरी गाड़ी टाइम पर लग गई लेकिन लोग वक्त बोला ना लेकिन ये अभी, तो अभी पाँच कच्चे बुलाएंगे तो आज भाचन, भाचन कोई नहीं सुनता मेरा कीर्तन सुनेंगे रात भर क्यों तो मैं वैसा जीता हूं आजाब राव शास्त्री वैसे जीते थे भाषण किसका सुनते लोग जुने जमाने में एक भाषण देता था नव्याू सुनते थे अभी नव्याण दे रहे थे अकेला ही बैठा हुआ है मेरा सुनेंगे एक बच्चा भी नहीं है क्यों तो मैं जैसा जीता हूं वैसा बोलता हूँ मैं जो बोलता नहीं बोली बमन की नीत करनी मेरे जिंदगी में मेरी औरत मर गई अभी मैंने क्या कह महाराज की औरत है तो उसका क्या मंदिर बांधा क्या मैंने फिर देवी मेरे औरत की मूर्ति लाते थे सत्यपाल महाराज की औरत है फिर मूर्ति बिठाओ फिर जय देव से मूर्ति लाओ फिर आधे मंदिर में ना आधे इसके पेट में फिर एक पुजारी कोई ढंगा घंटे हालाते हुए ओ मेरी औरत मर गई ना मेरे बहन को कहूंगा मैं मेरी औरत मर गई चार जून को तो मैंने उसकी बॉडी मेडिकल कॉलेज दे दिया ये गाड़ी में डाला मेरी औरत मरने के बाद भी काम आने को होना। उसके बॉडी पर बच्चे डॉक्टर बनते थे ये मेरे बेटे ने बताया क्यों तो मेरा बेटा डॉक्टर है अरे मैं मरने के बाद आज मैं गोंदिया जिला में हूं कल मैं नागपुर जिला में हूँ जो जिला में मैं मरूंगा वही मेडिकल कॉलेज के जिले को मेरी बॉडी दूंगा घर को नहीं ले जाऊंगा नहीं तो मेरी आरती करेंगे मेरी समाधि बांधेंगे फिर काला करेंगे वो दही फेंकेंगे बरसात फेंकेंगे वो दही औरतों के और पर चाटेंगे बरसात के नाम पर और फिर मेरी आरती करेंगे आरती सत्य बाल भूकू भूकू के लाल आरती सत्य बाल नाई जमा के लाल आरती सत्य बाल आरती चुटियों के बाजार में पत्रों का व्यापार चला रहा है लेकिन माय वाई सबको खुद के मौत मरूंगा मैं मेडिकल कॉलेज में मैंने लिख दिया है मरने के बाद मेरी बॉडी जो जिला में मरूंगा वही जिला में मेरी बॉडी दे देना करके मेरे मां भाई मौसे आपसे कोकला मरने के बाद वही गंगा में, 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 में

जब जब अपना दिल लूंगा तो मुझे से दिलाना सबसे नम्री तू है उसको उंगली दिखाना है लेकिन नौ उंगली तेरे तेरे ते ते तरफ है शान बना मत कर अब वहां से मैंने दूसरे क्लास में डाला वहां से उठा दूंगा तेरे माँ बाप की किमत जाएगी चिल्लाई मत, अधिक महिमा को, माता के। दिन मिनट भजन करेंगे। करो हाथों पर के बाबा का प्यारा भजन है ज्योति बा बोलो शिवराया

मंदिराच्या जवळ तलाव बांधा इथं हनुमान मंदिर आहे बाजूने तलाव बांधा सरपंचायत इथं ग्रामपंचायत मेंबर आहे देवाची भक्ती कशी करा इथं विठ्ठल मंदिर आहे हनुमान मंदिर आहे दोन आहे झाड लावा मंदिरावर पडणार पाणी आजूबाजूंना जमा करा आता देवाची भक्ती आहे पाणी आडवा वृक्ष वल्ली पुढचं बोला तुकाराम महाराजांना काय काढि बोला की तुम्ही बाहेर वृक्षवल्ली आम्हा सोय पण चौकशी रे बाळा ये, ये। पुस्तक दे इथपर्यंत नको येऊ दे, दे, दे।, दे, हतना। दे हतना हा हा धन्यवाद दीदी एका शब्दात उकारा महाराज सांगितले कॉलेज मध्ये शिकणारी मुलगी आणि मुलगा एक नाही बोले बोल ना भाऊ पोरं नाही बोल पोरायले पोरा काही विचार पठे बरोबर सांगतील

का एक है कि इसका आवाज लेडीज कैसे अधिका है तो इसको बच्चे कैसे ऐसे बहेंगे नहीं लोगों को लगता है ये चक्कर है पर ऐसा कुछ समझना मत मेरे भाई को मेरे भाई को तीन बच्चे हैं और आवाज लेडीज के शरीर का है मेरा आवाज आदमी के शरीर का है बच्चे दो है मेरा भाई फुल मौसम में है पचास साल से दोनों भाई एक है। कितने साल हो गए दोनों भाई पचास साल कभी पहले अंदर आए थे गोंडिया में रवि बहु उनकी पत्नी नवनीत कौर वो भाई भी हीरोइन थी संसद के लिए खड़े रह गई थी थोड़े वोटिंग से गिर गए और वो अंदर राणा साहब आ रहे थे आज लेकिन आए नहीं तो स्वाभिमान के जिला अध्यक्ष जी, जीते जी क्या सरनेम क्या रानी, एक रानी तो बीजेपी में गए न <laughs> राने की राना राने।, राने।, राने तो कोई बीजेपी नहीं ये स्वाभिमान में आया ये स्वाभिमानी सही में स्वाभिमानी है ना नहीं तो दो हजार उन्नीस में मैं मजाक कर रहा हूँ मैं राने और राना युवा स्वाभिमान के जिला अध्यक्ष जितेंद्र राणे साहब का मैं हमारे बहुजन सर्व बहुजन पर्व के ओर से स्वागत मेरा स्वागत मेरा मत करो ना रानी जी अरे आप आ गए आपका हम करते ना आमचे नवनवीन वीडियो बढ़ने करता आम चैनल सब्सक्राइब करा और यह अधिक अधिक शेयर करा